Hello students, welcome to all of you to my new YouTube channel which I have created for you people so that you can understand the topics which I have to take for an online session. Hope you all are safe at your homes, stay inside and just focus on your studies. So I have two topics to take. One is walking aids and another is group exercise. Now out of this particular video is for walking aids. Some portion of it will be covered in part 1. After you all are well versed with the part 1 of this video, then I will be conducting a doubt session as live streaming on YouTube. Then I will take part 2. After that, I will be taking part 1 of group exercise, same doubt session, then again part 2, and then doubt session. Dono ka I will keep 4 videos. You have to go through these videos. When you will go for the video of part 1, then I will take a doubt session for the part 1 on the next day. Then another day I will keep the part 2 on channel, and then I will upload, we will do a live streaming on YouTube again for the part 2. Same pattern we are going to follow for the group exercise also. Part 1 for the doubt session, part 2 and the doubt session. Out of this, group exercise is very very easy. Walking aids is also easy, but it is also important. So today we are going to start with the walking aids. Now in the walking aids, as I have given you a PPT, first of all, before you go to the walking aid, you should be well versed with the gait cycle. This we had done in the biomechanics. In your third semester, I taught both of the classes about the gait cycle. So you have to just be well versed about the gait cycle. Just go once through the swing and the stance phase. If I give you a 1 minute brief on this gait cycle, what is swing phase? When the limb or foot is not in contact with the ground, and stance is when the limb or foot is in contact with ground. Then swing mein we have 3 further phases: pre-swing, mid-swing and terminal swing. And in the stance phase we have another phases: heel strike, foot flat, mid stance, heel off and toe off. Now why all this is important? First of all, what do you mean by the word walking aid? Walking means which helps in walk, aid means help. So basically, walking aid is any kind of device which assists or helps a person in walking. Now, this device can be of any type. This device can be a crutch. This device can be a cane. This device can be a walker. First of all, what do you mean by cane? Cane is a stick. So either we can give a patient a crutch, either we can give a patient a cane, either we can provide a patient with a walker, depending upon the situation. Now what kind of situations are these in which we need to provide walking aid to a person? Now if we again go back to what we studied in biomechanics, we had one thing jo humne padha tha, providing a stick on opposite side,
providing a stick on opposite side. And then we learned about Trendelenburg sign, Trendelenburg gait. We also studied about limping gait, Parkinsonism gait, ataxic gait, and so on. We went through these gates, we went through these problems when we were studying about balance and coordination also. The way I told you that this particular part is going to come in unit 3. So the same part I am talking about today. So what happens in this way? So if this is your pelvis and these are your two legs, right leg, left leg, pelvis. Now, both the sides you have muscles. These are called abductor muscles. Abhi aapka pelvis kaisa hai? It is like a seesaw. Yahan ki abductor muscles and yahan ki abductor muscles, both of them exert equal force on pelvis, jiski wajah se aapka pelvis stable rehta hai. The moment one side abductor gets weak, us time pe ye jo pelvis ka balance hai, it disturbs and pelvis drops to one side. Ab is time pe problems kya aaye? Problems aaye, pelvis drop kar gaya, muscle weakness aa gayi, and is pelvis ke drop karne ki wajah se, is pelvis ke drop karne ki wajah se COG bhi shift kar gaya. अब इस सब को करेक्ट करने के लिए, पोस्चर करेक्ट करने के लिए, पेल्विस ड्रॉप को ठीक करने के लिए, वी नीड टू गिव अ वॉकिंग एड. अब इस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए वी कैन गिव स्टिक ऑन ऑपोजिट साइड. मतलब जिस तरफ का मसल वीक हुआ, मान लो राइट साइडेड एबडक्टर वीकनेस हुआ, आपका पेल्विस ड्रॉप हो गया. अब जिस तरफ को पेल्विस ड्रॉप हुआ है, मान लो पेल्विस ड्रॉप हुआ लेफ्ट साइड पे, तो हम राइट साइड पे स्टिक देंगे जिसको हम केन कहते हैं. इससे क्या होगा, पेशेंट का COG नॉर्मलाइज हो जाएगा एंड पेल्विस ड्रॉप भी करेक्ट हो जाएगा. अब एक पर्सन जिसका ऑलरेडी पेल्विस ड्रॉप था, पेल्विस ड्रॉप की वजह से उसका वॉकिंग इम्पेयर हो गया था, अब इस पेल्विस ड्रॉप को अगर आप करेक्ट करते हो विद द हेल्प ऑफ केन, तो उसका वॉकिंग भी करेक्ट हो जाता है. सो दिस इज समथिंग ब्रीफ अबाउट केन. नाउ इफ आई टॉक अबाउट द क्रचेस, क्रचेस इज समथिंग. मान लो एक पेशेंट है जिसके एंकल पे स्प्रेन आ गया है, लेफ्ट एंकल पे, या कोई ऐसा पेशेंट है जिसका लेफ्ट लिम्ब पे कुछ प्रॉब्लम आ गया है, जैसे कि फ्रैक्चर हो गया या मसल वीकनेस हो गया या पोलियो का पेशेंट हो गया. डॉक्टर ने मना कर दिया है दैट देयर शुड बी नो वेट बियरिंग ऑन द लेफ्ट साइड, या फिर डॉक्टर ने बिल्कुल मना कर दिया है वेट बियरिंग के लिए, या फिर डॉक्टर ने कहा है यू कैन डू वेट बियरिंग बट थोड़ी सी ही करनी है, पार्शियल ऑन लेफ्ट साइड. ज़्यादा भार नहीं डालना, आप थोड़ा सा भार डालिए, ज़्यादा भार नहीं डालेंगे. अब इस तरह के पेशेंट को अगेन वॉकिंग में प्रॉब्लम आएगी. सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू, मान लो इस साइड पे ये आपका एक पर्सन है जिसको लेफ्ट साइड पे वेट बियरिंग नहीं करनी है या फिर पार्शियल करनी है.
अब इसका जो फुल वेट बियरिंग होगा दैट हैज टू हैपन ऑन द राइट साइड। अब हम इस पर्सन को इस तरह से चलने को नहीं बोल सकते। व्हाट विल हैपन अगर ये इस तरह से चलेगा, ही विल स्टार्ट बेंडिंग ऑन द लेफ्ट साइड एंड अगेन इसका जो ये स्पाइन अभी स्ट्रेट है इट विल बिकम लाइक दिस। इसके लिए वॉक करना प्रॉब्लम हो जाएगा, ही विल वॉक विद द लिंपिंग गेट। Now, to correct this, what we will do? We will provide a crutch. Two crutches. One on the right side and one on the left side. Now, the patient is going to hold the crutches with the help of arms. Iski wajah se what patient will do? Instead of keeping the leg first, patient is going to keep the crutch first. सो वॉट विल हैपन, इससे पेशेंट का बेस ऑफ सपोर्ट इंक्रीज होगा एंड पेशेंट के लिए वॉकिंग ईजी हो जाएगी विद द सपोर्ट। बट ये जो क्रचेज है ये सिर्फ उन पेशेंट्स में ही चल सकता है जिनकी आर्म पावर अच्छी हो। अगर कोई ऐसा पर्सन है जिसकी एक्जिलरी पावर अच्छी ना हो, वाई? बिकॉज दीज क्रचेज आर टू बी होल्ड अलॉन्ग विद द एक्जिला। अगर कोई ऐसा पेशेंट हो जिसकी आर्म पावर अच्छी नहीं हो, सी दिस इज हाउ द पेशेंट हैज टू वॉक बाय होल्डिंग द क्रचेस इन द एक्जिला। पहले पेशेंट क्रचेस को आगे रखेगा, उसके बाद पेशेंट खुद आगे वॉक करेगा। बट अगर कोई ऐसा पेशेंट हो जिसकी आर्म पावर अच्छी ना हो, इतनी अच्छी ना हो कि वो एक्जिलरी क्रच को अच्छे से होल्ड कर पाए, तो उस पेशेंट को हम क्या करेंगे? उस पेशेंट को हम इसकी जगह एक वॉकर सब्सक्राइब कर देंगे। वॉकर से क्या होगा, पेशेंट को सिर्फ हैंड से होल्ड करना है। अगर आप ध्यान से देखो वॉकर में व्हील्स लगे हैं, सो व्हाट विल हैपन, पेशेंट वॉकर के साथ साथ खुद ही पूरा सपोर्ट लेके आगे जाएगा। सो इफ अ पर्सन इज ऑफ ओल्ड एज या पर्सन की आर्म में पावर ज़्यादा अच्छी नहीं है एंड उसको एक साइड को वेट बेयरिंग करने से मना किया है, तो वो पर्सन वॉकर के साथ चल सकता है। बट अगर एक पर्सन काफ़ी यंग एज का है, उसकी आर्म पावर बहुत अच्छी है, सो दैट पर्सन कैन यूज द एक्सिलरी क्रचेस। क्लियर? नाउ इफ आई टॉक अबाउट द क्रचेस, क्रचेस आर फर्दर ऑफ थ्री टाइप्स। एक्सिलरी क्रचेस, इसका जो क्रच का अपर एंड है इट टचेस योर axilla, it uses full power of shoulder. Then if I talk about the elbow crutches mein jo crutch ka upper end hai, this is around at elbow, isme there is full use of triceps, biceps, supinators and pronators. Then there is forearm crutches. इसको हम कहते हैं gutter crutches. इसमें जो patient है he uses his forearm and wrist muscles to operate crutches. Now if I tell you how, this is the axillary crutch. अब आप axillary crutch को देखो, there is a rubber padding. ये जो rubber padding है patient की axilla के अंदर आएगा. And then there is a hand grip. आप यहाँ पर देखो एक बार है, patient अपने हाथ से इस hand grip को पकड़ेगा. And then there is a stand. अब व्हाट पेशेंट विल डू, उसका ये वाला हिस्सा एक्जिला के अंदर दबाएगा, अपने हाथ को इस वाले हिस्से पे रखेगा एंड विद द हेल्प ऑफ दिस स्टैंड ही इज गोइंग टू वॉक। यहाँ पे भी आप देखो, दे आर मेड अप ऑफ वुड एंड मेटल विद एन एक्सिलरी पैड, अ हैंड पीस एंड अ रबर फेम्यूल। रबर फेम्यूल मतलब स्टिक। हैंड पीस इज इन द मिडल एंड अ लार्ज सक्शन टिप इज अटैच टू एक्सटेंशन पीस टू अलाउ टोटल कॉन्टैक्ट विद फ्लोर। अब यहाँ पे ये इस रबर पीस की बात कर रहे हैं जो कि बिल्कुल एंड में है। इस रबर पीस से देयर विल बी गुड कॉन्टैक्ट विद द फ्लोर।
The axillary pad should rest beneath the apex of axilla, and hand grip is flexion when weight is not being taken. When weight is taken to the axillary pad, the elbow will go into extension and weight is transmitted. अब इसमें मैंने आपको एक चीज़ बताया था, अगर पर्सन इस तरह से एल्बो को फ्लेक्स रख के क्रच को चलाने की कोशिश करेगा, उसका पूरा वेट क्रच के ऊपर नहीं आ पाएगा, जिसकी वजह से इट विल बी डिफ़िकल्ट फॉर द पेशेंट टू वॉक। बट अगर पेशेंट इस तरह से एल्बो को एक्सटेंड करके फिर क्रच को हैंडल करेगा, तो देर विल बी प्रॉपर वेट बेयरिंग फ्रॉम द शोल्डर टू द क्रच एंड दस इट विल बी ईजी फॉर द पेशेंट टू वॉक। अब इसकी लेंथ मेजरमेंट भी करनी बहुत ज़रूरी है। अब मान लो मैंने क्रच बना के रख दिया, मेरी हाइट कुछ और है, आपकी हाइट कुछ और है, फिर आर्यन की हाइट कुछ और है, प्रकाश की हाइट कुछ और है। सो बेसिकली इस वजह से अब उनकी हाइट में मेरी हाइट में डिफरेंस है, तो ऑब्वियसली उनका क्रच और मेरा क्रच का साइज़ भी डिफरेंट होना चाहिए। सो अकॉर्डिंगली विद द हेल्प ऑफ सम प्रॉपर मेजरमेंट्स वी मेजर द क्रच। अब अगर आप ध्यान से देखो, ये आपको बहुत अच्छे से देना गार्डनर में मिलेगा मेजरमेंट इसका। There are variety of ways it may be, either in lying or in standing. Lying में हम ज़्यादातर नहीं करते हैं, standing में हम ज़रूर करते हैं। Lying में what happens, we take one from the medial malleolus. एक point आपने डाला medial malleolus पे and दूसरा आपने point डाला apex of axilla में, ठीक है। So if this is a person, इसका यहाँ पे apex of axilla है, एंड यहाँ पे मीडियल मैल्यूलस है। सो व्हाट वी विल डू इन द लाइंग पोजीशन, हम इस तरह से एक मेजरमेंट ले लेंगे फ्रॉम द मीडियल मैल्यूलस टू द एपेक्स ऑफ एक्सिला, एंड उसी मेजरमेंट का हम लोग क्रच बनाएंगे। दिस इज फॉर लाइंग, ठीक है। स्टैंडिंग में व्हाट वी विल डू, स्टैंडिंग में हमने पेशेंट को दो तरह से करने हैं, एक बार शू ऑफ, एक बार शू ऑन। सो बेसिकली आपका पेशेंट एक बार जूते पहन के खड़ा होगा एंड एक बार जूतों के बिना खड़ा होगा। उसमें आपने क्या करना है, दोनों में आपने लेना है। अब अगर पेशेंट आपका स्टैंडिंग में है, इफ दिस इज द पर्सन हु इज स्टैंडिंग एंड दिस इज द एक्सिला, सो व्हाट वी विल डू, हम लोग 2 inch बिलो एक्सिला यहाँ पे एक पॉइंट मार्क कर लेंगे, एंड देन स्टैंडिंग पोजीशन में जो आपका ये फुट है उससे हम 2 inch एंटीरियर एंड 6 inch लेटरल। अब मान लो ये मेरा फुट है, इसका 2 inch एंटीरियर यहाँ आता है एंड 6 inch लेटरल अगर मैं ट्रेस करूँ तो समवेयर यहाँ आता है। सो बेसिकली फ्लोर से यहाँ आपने मेजरमेंट लेना है। चाहे आप पेशेंट को शू ऑफ रखो, चाहे आप पेशेंट को शू ऑन रखो, पेशेंट का मेजरमेंट का तरीका यही रहेगा। सो व्हाट हैपन्स, लाइंग में बहुत इजी है, आपने मीडियल मैल्यूलस पे एक मार्कर डाला, एक मार्कर आपने एपेक्स ऑफ एक्सिला में डाला, आपने उसके बीच में एक डिस्टेंस मेजर कर लिया। बट कभी कभी क्या होता है, ये लाइंग में है, जब पेशेंट इस मेजरमेंट के क्रच के साथ वॉक करना स्टार्ट करता है, सो कुछ एरर आ जाता है एंड पेशेंट के लिए क्रच से वॉक करना डिफ़िकल्ट हो जाता है। बट अगर हम स्टैंडिंग मेथड में करें, चाहे शूज़ पहना के चाहे शूज़ के बिना, मेथड एक ही है, आपने पेशेंट को खड़ा कर देना है, खड़ा करके आपने एपेक्स ऑफ एक्सिला से 2 inch नीचे एक मार्कर डालना है, दूसरा मार्कर आपने डालना है फुट से, इट हैज़ टू बी 2 inch एंटीरियर एंड 6 inch लेटरल फ्रॉम फुट ऑन फ्लोर। ये मार्कर आपने फ्लोर के ऊपर बनाना है, 2 inch एंटीरियर एंड 6 inch लेटरल। इस पॉइंट से लेके आप जब इस पॉइंट तक मेजरमेंट लेते हो, इस मेजरमेंट का क्रच अगर आप किसी पेशेंट को देते हो, सो इट बिकम्स ईजी फॉर द पेशेंट टू वॉक। सो दिस इज अबाउट द मेजरमेंट ऑफ एक्सिलरी क्रच। अब प्रॉब्लम क्या आती है, क्यों हमें इतना मेजरमेंट करना है, क्रचेस डेट आर टू टॉल और टू शॉर्ट कैन अफेक्ट द बैलेंस एंड ऑल्सो कॉज बैक पेन। ऑब्वियसली अगर आप किसी भी पेशेंट को गलत क्रच दोगे, उसका लेटरल कर्व आ जाएगा स्पाइन में, ही कैन बिकम अ पेशेंट ऑफ स्कोलियोसिस, वो एक तरफ को बेंड करके चलने लगेगा, टू शॉर्ट या टू लॉन्ग हुआ। इनकरेक्टेड फील क्रचेज और पुअर पोस्चर कैन कॉल डिसऑर्डर कॉल क्रच पाल्सी।
अब क्रच पॉलिसी में क्या होता है, आप सबको पता है हमारे क्रचेज यहाँ एक्जिला के अंदर आ रहे हैं। अगर आप बहुत ऊंचा क्रच दे दोगे, सो व्हाट विल हैपन, दिस एक्जिलरी पैड ओवर हेयर, इट इज़ गोइंग टू इम्पिंज ओवर द ब्रेकियल प्लेक्सस। आप सबको पता है आपका ब्रेकियल प्लेक्सस एक्जिला में से निकलता है। अगर आप बहुत ज़्यादा लंबा क्रच किसी पर्सन को दे दोगे तो उसका एक्जिलरी पैड ब्रेकियल प्लेक्सस के ऊपर इम्पिंज करने लगेगा, जिसकी वजह से उसका उस पर्टिकुलर साइड का हैंड, रिस्ट, आर्म मूवमेंट इम्पेयर हो जाएगा। दिस इज कॉल्ड क्रच पॉलिसी। Now, if we go through the advantages and disadvantages, advantages, they are convenient for temporary injuries. They give a large degree of support to your lower body and they are available at low cost. Disadvantage hai, there is limited upper body freedom. And सबसे important, इसके लिए बहुत अच्छा आर्म का यूज़ होना चाहिए, आर्म की पावर होनी चाहिए। अगर किसी पेशेंट की आर्म की पावर अच्छी नहीं है, the person will be unable to walk with the crutches. जेरियाट्रिक पेशेंट के लिए तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, बिकॉज ही विल बी एबल टू कोऑर्डिनेट इन बिटवीन कब वो क्रच को आगे रखे, कब वो अपने फुट को आगे रखे। एंड प्रिकॉशंस, प्रॉपर इसका असिस्टेंस होना चाहिए, प्रॉपरली आपने इसको डेमोन्स्ट्रेट करना है, चेक द स्क्रूज ऑफ द क्रच वेरी प्रॉपरली, ठीक है। उसके बाद बीवेयर ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लोर्स इसमें दिए गए हैं, वो आप उसके थ्रू गो थ्रू कीजिए। नेक्स्ट आई विल टॉक अबाउट द एल्बो क्रचेस। एल्बो क्रचेज या फोरआर्म क्रचेज सब एक जैसे हैं। अगर आप ध्यान से देखो एल्बो क्रच को, देर इज अ रिंग ओवर हियर। ये जो रिंग है ये एल्बो के अराउंड आएगी एंड देन एक हैंड पीस है, इस हैंड पीस को इस बच्चे ने पकड़ा हुआ है बेसिकली। अब इसमें क्या है, देर इज अ हैंड ग्रिप एंड देर इज अ फोरआर्म पीस। सेम एल्बो का है, सेम फोरआर्म का है। अगर आपका ये जो रिंग है ये एल्बो के लेवल पे है, देन इट इज़ एन एल्बो क्रच। अगर आपका ये रिंग इस तरह से फोरआर्म के लेवल पे है, इट इज़ अ फोरआर्म क्रच। सी, दिस इज़ एन एल्बो क्रच, इट इज़ एट द प्रॉपर एल्बो जॉइंट लाइन एंड दिस इज़ अ फोरआर्म क्रच, इट इज़ एट द लेवल ऑफ फोरआर्म। अब इसका एडवांटेज, फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ लाइट वेट, ईजिली एडजस्टेबल। इसमें क्या होता है, पेशेंट का आर्म मोशन अच्छे से हो सकता है। कभी कभी हमने क्या देखा है, एक्सिलरी क्रचेस जब हम देते हैं, इतना सारा पर्सन का अपर बॉडी का वर्क हो जाता है तो कुछ लोगों के हार्ट बीट बढ़ जाती है, कुछ लोगों का ऑक्सीजन कंजप्शन बढ़ जाता है, उनके ब्रेथ्स काफ़ी ज़्यादा डीप होती जाती है। बट इन लोगों में क्या होता है, फोरआर्म क्रचेस में इतना एनर्जी रिक्वायरमेंट नहीं होता, इतना ज़्यादा ऑक्सीजन कंजप्शन नहीं होता, इतना ज़्यादा हार्ट बीट नहीं बढ़ता एंड प्लस देयर इज़ नो रिस्क ऑफ इंजरी टू द एक्सिलरी रीजन ऑल्सो। डिसएडवांटेज क्या है, ये स्टेबल बहुत कम है। तो अगर तो कोई ऐसा पर्सन हो जिसको बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी की ना ज़रूरत हो, सिंपल एंकल स्प्रेन की ही बात है, आप उसको फोरआर्म क्रच दे सकते हो। बट अगर कोई ऐसा पर्सन है जिसको प्रॉपर कुछ कोई एक साइड का पैरालिसिस है या फिर एक साइड का फ्रैक्चर है या कोई बहुत बड़ी ACL इंजरी हो गई है, उस तरह उनको बहुत ज़्यादा अच्छा बैलेंस चाहिए, उनमें आप फोरआर्म क्रचेस दे सकते हैं। एंड फोरआर्म क्रचेस को ही हम गटर क्रचेस भी देते हैं। सो यू जस्ट गो थ्रू दिस स्लाइड्स वन बाय वन। मेजरमेंट का तरीका इसका इज मच मच सिमिलर टू द एक्सिलरी क्रचेस। बाकी का क्रच वॉकिंग, गेट पैटर्न, 3.4 पॉइंट गेट, वो मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूँगी। सो अगेन आई इंसिस्ट यू गो थ्रू दिस वीडियो वेरी प्रॉपरली, साथ साथ इसी तरह से अपनी PPT को रख के पढ़ो एंड जस्ट गो थ्रू इट। टुमारो आई विल बी कंडक्टिंग अ लाइव डाउट सेशन फॉर यू पीपल। So, stay tuned. Bye-bye. Stay safe.